अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। फ्रेंड्स, ये गाड़ी है 2016 मॉडल फा गाड़ी है, XPV वैन। ये वही गाड़ी है जिसका हमने केम सेंसर और इसका ऑक्सीजन सेंसर रिप्लेस किया था। गाड़ी एक तो फ्यूल कंजप्शन जो है वो हाई कर रही थी, और दूसरा जो है जब गाड़ी को एक्सीलरेट करते थे ना, गाड़ी फुल मिसिंग करती थी। अगर एक्सीलेटर पैडल पर पैर प्रेस करके ठहरे रहते थे ना, गाड़ी पटाखे मारने लग जाती थी। उस टाइम इसकी चेक इंजन लाइट भी ऑन थी। अभी 1.5-2-3 दिन के बाद ना दोबारा इसकी चेक इंजन लाइट ऑन हो गई है। सलफ लगा के ना पहले मैं आपको इसकी सिचुएशन चेक करवा देता हूँ। इग्निशन ऑन हो गया, चेक इंजन लाइट भी ऑन हो गई है। सलफ हमने गाड़ी को लगाया है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो चेक इंजन लाइट है ना, इसको ऑफ हो जाना चाहिए था। चेक इंजन लाइट जो है वो ऑफ नहीं होगी। गाड़ी को मैं एक्सेलरेट कर रहा हूँ, गाड़ी मिसिंग कर रही है। 2500 RPM से ऊपर जो है ना वो गाड़ी सही रेस लेती है। अभी हमने इसको स्कैनर लगाया है, ये इसके DLC कनेक्टर की लोकेशन है। स्कैनर लगा कर इसमें कोड रीड करते हैं कि क्या कोड आ रहा है। जो हमने इसमें कैम सेंसर डाला था उसका इशू तो नहीं है, लेकिन गाड़ी जो है उस तरह से मसला नहीं कर रही थी जैसे पहले कैम सेंसर का मसला था ना। इसमें कैम शॉर्ट पोजीशन सेंसर का गाड़ी पटाखे मारने लग जाती थी। अभी इसे डायग्नोज करते हैं, जो भी कोड आता है ना वो आपके साथ शेयर करते हैं और गाड़ी को भी रिपेयर करते हैं इंशाल्लाह। ये अभी जो है डिग्नोस्टिक ट्रबल कोड, ये कोड बन रहा है P0300, रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायर डिटेक्टेड। कन्फर्म में भी है और पेंडिंग में भी है। वो कह रहा है कि गाड़ी के जो सिलेंडर है ना, 4 सिलेंडर हैं और 4 इंजेक्टर हैं। जो इसके सिलेंडर है ना वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहे, या तो उसकी कोई कोयल प्लग या इंजेक्टर जो है वो वीक है। अभी इसको चेक करते हैं, जो भी मसला निकलता है ना फ्रेंड्स आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। अभी जो इसके सिलेंडर है ना वो फ्रेंड्स तरतीब वाइज ना हम चेक कर रहे हैं। ये इसका फर्स्ट सिलेंडर है। इसके इंजेक्टर का ग्रिल मैं डिस्कनेक्ट करूँगा, इंजन जो है वाइब्रेट करेगा। ये भी आप देख रहे हैं इंजन जो है वाइब्रेट कर रहा है। ये मैंने लगा दिया है, अभी स्मूथ हो गया है। आप ना इंजन के साउंड से भी फील कर सकते हैं। ये भी मैं दूसरे का ग्रिप जो है डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ। ये इंजन वाइब्रेट करने लगी है। ये मैंने लगा दिया, अभी इंजन ओके हो गया है। अभी तीसरे का इस पे जो है ना वो कोई रेस्पॉन्स नहीं दे रहा, हालांकि इसकी वायरें जो है ना वायरें भी ओके हैं इसकी। तीसरे सिलेंडर पर जो है ना हमारा इंजन जो है इंजन पर लोड नहीं पड़ रहा। अभी चौथे का डिस्कनेक्ट, ये भी आप देख सकते हैं इंजन जो है वाइब्रेट करने लग गया है, साउंड इंजन का चेंज हो गया है। इसकी वायरें भी बिल्कुल ओके हैं। ये मैं अभी लगा रहा हूँ। अभी इसकी तीसरी जो प्लग वाली वायर है ना वो निकाल के ना वो चेक करते हैं। तो इन वायरों को जब आप चेक करते हैं ना आपकी प्लास वगैरह शॉर्ट ना हो, वरना ये सही तरह से ना करंट मारती है। तार जो है ना वो करंट मार रही है, ये देख रहे हो फ्रेंड्स आप, तार जो है इसकी करंट मार रही है। अभी इसे लगाते हैं प्लग में। अभी इसके प्लग चेंज करते हैं। ये जो प्लग है ना फिर मैं आपको दिखाता हूँ प्लगों की क्या कंडीशन है। गाड़ी बंद कर दो। ये फ्रेंड्स अभी हमने इसके स्पार्क प्लग जो है ना वो ओपन किए हैं। ये आप इसका 3rd नंबर का जो स्पार्क प्लग है ना वो आप चेक कर सकते हो। इसकी कंडीशन जो है ना बिल्कुल ये ब्लैक हुआ पड़ा है, बाकी जो है वो वाइट है। ये जो है ना ये बिल्कुल सफ़ेद है। और मैं आपको ना घुमा कर भी चेक करवा देता हूँ। ये आप देख रहे हो ये फुल ब्लैक है, और इसकी जो चिमनी होती है ना वो भी ब्लैक है। प्लगों का जो डिस्टेंस है ना वो सेम ही है। और इसके जो इंजेक्टर की सिचुएशन है ना, इंजेक्टर भी हमने इसके अभी रिमूव किए हैं। ये 3rd इंजेक्टर आप इसका देख सकते हो। और अभी जो है ना फ्रेंड्स पहले जो है ना मैंने इसका जो 3rd प्लग था ना, अभी जो है बाद दफ़ा गाड़ी में ये भी मसला आ जाता है कि जब मैकेनिक इसका ओवरऑल इंजन करते हैं या हेड वगैरह करते हैं ना,
जैसे ही वो हेड बिठाते हैं या इनटेक बिठाते हैं ना, सिलिकॉन लगाते हैं। सिलिकॉन जो है वो इंजेक्टरों के जो होल होते हैं ना उसके आगे आ जाती है सिलिकॉन। फिर इंजेक्टर जब स्प्रे करते हैं ना वो सिलिकॉन पर जाती है, प्रॉपर जो है वो प्लग पर नहीं जाती। तब जब हम गाड़ी को सेल्फ लगाते हैं, एक्सेलरेट करते हैं, तब गाड़ी जो है वो सही तरह से एक्सेलरेट नहीं होती। अभी जो इसका थर्ड ये इंजेक्टर यहाँ पर स्टेबल होता है ना, आप इसका ये होल देख सकते हो, इसके आगे सिलिकॉन वगैरह नहीं है, ये बिल्कुल बराबर है। अभी इसके आगे शक था शायद कि सिलिकॉन, इसको आगे सिलिकॉन नहीं है। अभी जो इसका थर्ड इंजेक्टर है वो हम फर्स्ट में लगाएंगे, और जो इसका थर्ड प्लग है वो भी फर्स्ट सिलेंडर में लगाएंगे, पहले सिलेंडर में। फिर गाड़ी को सेल्फ लगा कर न चेक करते हैं। अभी इसका जो इंजेक्टर है ना वो चेक कर रहे हैं। हाँ, इंजेक्टर जो है ना सही स्प्रे कर रहे हैं। ये इसका तीसरे नंबर वाला इंजेक्टर है, ये भी आप देख सकते हैं। इंजेक्टर जो है ना ये क्लॉग्ड है, सटक हुआ पड़ा है इंजेक्टर। हालांकि स्प्रे हम इसको लगा रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं। आप स्प्रे की जो क्वांटिटी है ना वो भी देख सकते हैं, लेकिन इंजेक्टर जो है ना वो सही तरीके से वर्क नहीं कर रहा है। बाकी भी इंजेक्टर मैं आपको दिखाता हूँ, वो जो रेल है ना इंजेक्टर वाली उसमें सही वर्क कर रहे थे, ये जो है सही वर्क नहीं कर रहा, ये बंद हुआ पड़ा है बिल्कुल।